तो कैसे हो भाई और बहनों, मुझे पता है आप लोग अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में हमारे पास ये दो चाय पीने वाले कप और इसमें है धागा हमारे पास, और हम इसको आपस में यहाँ पर एक धागे का एक और यहाँ बांधने वाले और दूसरा चोर यहाँ बांधने वाले। तो हम देखेंगे कि इसमें आवाज आती है नहीं, और उसके लिए हमारे पास है देसी लोंडे। कौन है ये लोग? तो चलिए इनको लेकर शुरू कर दे अपना वीडियो। तो चलिए अभी हमने एक में बांध लिया है। अरे जाओ वहाँ पर जाओ, दूर मैं यहाँ पर रहता है। नहीं नहीं रुको, खींचो यहाँ से उधर जाता है ना, मैं मुझे आना है, मुझे ओ चिकरा भाई। वो आप देख सकते हैं हमारे एक बंदा जा चुका है, और हमारे नीचे दिखाओ कितना धागा है। अरे जाओ। तो चलिए देखते हैं किस और आवाज आएगी। जाओ और जाओ और जाओ और जाओ और जाओ। बस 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 बस। अरे बीच में मत पकड़ो, हटो हटो, तुम हटो। अरे वो कप लाओ यार, वो तू। तो चलिए हमारे, अरे इधर आ, हमारे यहाँ पर जोड़ते, और वहाँ पर आप देख सकते हैं वो कितना लामे दूर है लखन और दुकान। तो चलिए और कम भाई ये पकड़ो तुम्हारे पास, ये देखो अरे आ गया। अभी हमारे पास है दूसरा कप, और चलिए इसको जोड़ते और फिर देखेंगे क्या आवाज आती है या नहीं। तो हमारा लखन तो काफी दूर जा चुका है। ओए खींचो। तो अभी हमारा जो कप है वो काफी सक्सेसफुल रहा है, क्योंकि हमारी जो आवाज है वो आती है इसमें, आपको सुनाई नहीं देगी। हम कैमरे के पास लेते हैं, कैमरे के पास लो। अगर आपको आवाज आई है तो प्लीज लाइक कर ठोक देना कि अगर माल देना। तो चलिए आप देख सकते हैं मैं यहाँ से बोलता हूँ लखन। तो चलिए अभी हमारा उससे छूट गया है। वहाँ पर देखो, वो देख सकते हैं कि आप कैमरामैन, वहाँ पर एक कैमरामैन है। तो चलिए वहाँ का फुटेज आप दिखाते हैं। क्या करते थे? कैमरा पर इधर, कैमरा पर इधर, कैमरे को सुधर, कैमरे को सुधर। तो अभी मेरा बोलने का हो चुका है, अभी बोलेगा दादिया और मैं जाऊंगा उस ओर। तो चलो अभी कैमरा यहीं पर रहेगा और दादा के फुटेज निकालेगा। मैं मेरे जाने का कुछ न मत बोल। हिंदी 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 हिंदी। तो अभी मेरे पास था इस और वहां पर है दादिया, और अभी हम देने वाले इस गट्टे को ओमकार। अरे एवढं काही होतं इकडे बायको. तो अभी हमारा हो चुका है यहाँ पर दोनों कप, और यहाँ पर हम इसे फाड़ने वाले, क्योंकि यहाँ पर बहुत बारिश आ चुकी है। आप देख सकते हैं
आसपास दिखा दो। आसमान ऊपर। तो चलो अभी हमारा वीडियो हो चुका है, हम भी पूरे गीले हो चुके हैं। हमारा धागा ये देख सकते हैं आप कैसे हो रखा है। तो चलिए अभी इसे देखते हैं, इसे डालते हैं अपने फेंक के, और मैं मिलता हूँ उसकी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक जय हिंद।